हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एसएससी कक्षा। गाइस, सबसे पहले तो मैं उन बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेशंस कहूँगा जिन बच्चों का सिलेक्शन CHSL 2018 टाइपिंग टेस्ट में हो चुका है। सारी बातें करेंगे, कैसा क्या कट ऑफ रहा है इस बार। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। सो अपन स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए क्या लिया है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हैड डिक्लेयर्ड ऑफ टीयर 2 ऑफ द कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2018-25 to 2020 and thereafter an additional result was also declared on 27/8/2020 wherein candidates were shortlisted for typing test data entry speed test। देखिए इसमें क्या दिया गया है। जो टीयर सेकंड का जो इन्होंने रिज़ल्ट बताया था वो बताया था 25 फरवरी 2020 को बताया था। फिर उन्होंने एक एडिशनल रिज़ल्ट बताया 27/8/2020 को। ये सब उन्होंने बताया। चलिए मैं आपको सबसे पहले कट ऑफ ही बता देता हूँ कितना क्या रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको यही बता दूं कि इस टोटल कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। तो टोटल कैंडिडेट्स हैं 17,718। आप अपनी सारी कट ऑफ देख सकती हैं। EWS की देख सकते हैं, SC ST OBC ESM OH HH VH PW UR। आप अपनी सारी जो जिस कैटेगरी में बिलोंग करता है वो सारे अपने कट ऑफ देख सकता है। और यहाँ पे एक छोटी सी लाइन दी गई है, मैं आपको वो बता देता हूँ। जो एग्जाम्शन फ्रॉम टाइपिंग टेस्ट इंक्लूडिंग 76 कैंडिडेट, मतलब जो एग्जाम्शन हुआ था टाइपिंग टेस्ट से उसमें इंक्लूड किए गए हैं 76 कैंडिडेट्स। और यहाँ 3 रोल नंबर्स अभी तक उन्होंने मतलब कुछ बताया नहीं है इनके बारे में कि ये हुए हैं कि नहीं हुए हैं। और इन्होंने ये बताया इसके बाद all candidates are required to appear in the document verification. The schedule for conduct of document verification will be eligible shortly। देखिए यहाँ पे सब मैंने जो बोला वही यहाँ लिखा है कि अभी इन्होंने ये नोटिफिकेशन बता दिया है। अब ये नोटिफिकेशन जल्दी दूसरा लाएंगे कि कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। देन मैं आपको पूरा इन्फॉर्म कर दूंगा अपने इस चैनल के माध्यम से। सो गाइज़, धन्यवाद। मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ। और गाइज़, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आपका एक लाइक भी मेरे लिए बहुत मोटिव होता है। अगर आप लाइक नहीं करेंगे, वीडियो को शेयर नहीं करेंगे, तो आप ही मुझे बताइए कहाँ से मुझे मोटिवेशन मिलेगा ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। सो बाय बाय, टेक केयर।